अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम योर इंस्ट्रक्टर डॉक्टर बुरहान ज़मीर एंड दिस इज़ अवर 17th लेक्चर ऑफ क्लासिकल मैकेनिक्स। तो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी डिस्कस द सेंट्रल फोर्स प्रॉब्लम एज वी कंटिन्यूड स्टडिंग दिस टॉपिक फ्रॉम प्रीवियस लेक्चर। सो इन दिस लेक्चर वी बेसिकली डिस्कस डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्बिट्स फ्रॉम द इक्वेशन ऑफ मोशन ऑब्टेन्ड फॉर अ पार्टिकल मूविंग इन द सेंट्रल फोर्स। Today we first prove the Kepler's second law, which is the law of areas. For this purpose we take this geometry which contains a part of the trajectory of a planet moving around some sun. We consider the planet is at a distance r from some origin and it travels to the arc length from here to here in any time dt. So this arc length is approximated as r d theta to make a triangle, so that we can write the area of sector swept by the radius vector r. Now the area swept out is then given by dA, which is equal to the area of the triangle, which is given in this diagram, which we should be written as 1 by 2 r into the arc length r d theta, which is equal to 1 by 2 r square d theta. Now we take the time derivative of this area swept, which is 1 by 2 r square theta dot. Now if I use the value of the angular momentum, which we already derived in our previous lecture and given here in this expression, L is equal to mu r square theta dot, we can find the value of r square theta dot to substitute in this expression. Here r square theta dot can be written as L over mu, where L is the angular momentum of the system, which is always conserved according to the law of conservation of momentum. In any dynamical system, angular momentum is regarded as conserved. And in the denominator, we have the reduced mass, which is also a constant quantity. Therefore, the whole of this term is a constant. So the area swept per unit time, which is also known as areal velocity, it remain constant. So we have proved that the area swept per unit time remains constant for a planet, which is the Kepler's second law. The conservation of angular momentum is equivalent to saying the areal velocity is conserved. So areal velocity from this expression is 1 by 2 r square theta dot, and by using L is equal to mu r square theta dot, we can substitute its value, and its total time derivative can be regarded as zero, so that this quantity r square theta dot, which is the areal velocity, it remain constant. So in today's lecture, our main goal is to classify the orbits of a planet. But before going into the classification, we first study the energy conservation for a planet, or for in general a particle moving in a central force. This energy conservation will lead us to understand that which type of orbits can be possible for a particle to be a planet in a solar system. So we first study the energy conservation. We know that the total energy is given by the sum of kinetic energy and potential energy, and for a particle moving in a central under a central force in a plane can be written as 1 by 2 mu r dot square plus r square theta dot square, and the potential energy is a function of distance from the origin, which is v is a function of r. Now we also derived the angular momentum in our previous lecture. From this expression, the theta dot is L over mu r square. We substitute the value of this theta dot in this expression here, so we get these two values, the two expressions, which reduces the equation to this one. And we have to prove that the total energy given by these three terms, sum of these three terms, is a constant quantity. So this can be derived from Lagrangian function. The Lagrange function is given by the kinetic energy minus the potential energy.
Now equation of motion for R can be written in this form. This is the Lagrange equation of motion in terms of R. So substituting the Lagrange function as given in the previous slide, we get this equation of motion. On simplification, when we substitute the value of theta dot here, we get this expression. Further, we know that acceleration or the r double dot term can be written as dr dot over dr into dr over dt. Here dr over dt is r dot. So r double dot can be replaced here by the term dr dot over dr into r dot, so that the derivative changes from time derivative to radial derivative. So when we substitute this whole term here and separate the variables, we get this equation. The dr below this dr dot is cross multiplied here, and after that we integrate on both sides. The integration of left hand side gives us half mu r dot square, which is the kinetic energy term, is equal to that first term on right hand side gives us minus 1 by 2 L square over mu r square, and the second term gives us simply the potential energy plus some constant of integration. If we take these two negative terms on the left hand side, then the sum of these three terms is a constant quantity. Now this sum of three terms, we already checked that this sum is the total energy of the system. Therefore, for a central force problem or for a particle moving in a central force, the total energy is constant of motion. Now to understand the orbit types, we solve the equation of motion as we already derived it for R. We take the equation of motion in the form of energy which we already derived. From this expression, we find R dot, which is equal to this square root from this equation. And R dot is also written as dr over d theta. So from this equation, separating the variables, the dt will be equal to dr divided by this whole square root, which is a function of R. Now integrate this equation on both sides to get t, which is equal to plus minus integral of this function. So knowing the limits and the other parameters used in this integral, we can find this integral to we can solve this integral to obtain the r as a function of time, that is the position of the particle moving in a central force with respect to time. Similarly, one can integrate theta dot, which is equal to L over mu r square. We already derived this expression. This integrate to give us theta is a function of time, which is given by this L over mu r square into dt. Now the value theta is a function of time and the value r is a function of time gives us the trajectory of the particle moving in the central force. So trajectory is solved. We have found r is a function of t and theta is a function of t for a given conserved energy E and the angular momentum L. The coordinates r of t and theta of t can also be obtained by this method, that r dot is written as dr by d theta into d theta by dt. D theta by dt is regarded as theta dot, and theta dot can be substituted from this expression given here, which is L over mu r square. Now solving this value, we get r dot in terms of this square root, and on the right hand side we have the same term dr by d theta into L over mu r square. तो इसको हम अगर यहाँ से d theta find कर लें, separate कर लें, तो हमारे पास प्लस माइनस साइन के साथ ये टर्म आ जाती है, और इसको इंटीग्रेट करें तो थीटा हमें मिल जाएगा इस इंटेग्रल से. सो थीटा जो है वो, वैसे तो थीटा यहाँ भी था लेकिन यहाँ हमने r ऑफ t सब्स्टिट्यूट नहीं किया हुआ था,
लेकिन अब हमने ये आर ऑफ टी सब्सिट्यूट करके फाइनली थीटा इस इंटेग्रल से और आर जो है वो प्रीवियस स्लाइड के लास्ट इंटेग्रल से हम फाइंड कर सकते हैं। तो इक्वेशन ऑफ मोशन को सॉल्व कर लिया, अब हमारे पास जो है ना वो टोटल एनर्जी जो हमें मिली है, जो कंजर्व रहती है, उसको हम डिस्कस करते हैं थोड़ा सा, क्योंकि उसकी डिस्कशन से ही हम जो है वो ऑर्बिट्स की डिफरेंट टाइप्स को देखेंगे। तो सेंट्रल फोर्स में जो पार्टिकल की मोशन है उसकी टोटल एनर्जी इस एक्सप्रेशन से लिखी जाती है। इसमें ये फर्स्ट टर्म हाफ एम वी स्क्वेयर है बेसिकली। आप देखें ये म्यू जो है ना ये मैस की तरह एक्ट कर रहा है, रिड्यूस मैस ऑफ द सेंट्रल फोर्स प्रॉब्लम। और ये जो आर डॉट स्क्वेयर है ये वेलोसिटी का स्क्वेयर है, तो दिस इज़ जस्ट द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द सिस्टम। लेकिन आप देखिए कि यहाँ पोटेंशियल एनर्जी में दो टर्म्स आ गई हैं, विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। ये दो टर्म्स को हमने अभी डिस्कस करना है। इन दोनों टर्म्स के सम को हम इफेक्टिव पोटेंशियल कहते हैं, क्योंकि बेसिकली दिस इज़ द टोटल पोटेंशियल विच इज़ फेल्ट बाय द पार्टिकल मूविंग इन द सेंट्रल फोर्स। तो ये इफेक्टिव पोटेंशियल जो है इसको हम ऐसे लिख लेते हैं, वी इफेक्टिव विच इज़ गिवन बाय दीज टू टर्म्स। तो इसमें ये जो V है ये तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी है। तो ये जो फर्स्ट टर्म है ये कहाँ से आई, इसको थोड़ा सा हम फाइंड आउट करते हैं और फिर देखेंगे कि ये इफेक्टिव पोटेंशियल क्या रोल प्ले करता है विद द काइनेटिक एनर्जी। तो ये जो मैंने आपको बताया कि पोटेंशियल एनर्जी के साथ एक और जो टर्म आ गई है पोटेंशियल में, वो ये टर्म है। तो इस टर्म को एल स्क्वेयर ओवर टू म्यू आर स्क्वेयर को अगर हम इसमें एल स्क्वेयर यानी कि जो आपका एंगुलर मोमेंटम है उसकी वैल्यू सब्सिट्यूट कर दें, तो हम इसको लिख सकते हैं 1/2 म्यू आर स्क्वेयर थीटा डॉट स्क्वेयर। तो ये जो है ये एक्सप्रेशन ये क्या है, दिस कैन बी रिकॉर्डेड एज पोटेंशियल एनर्जी। सो इट कैन बी रिटन एज म्यू सी विच इज़ इक्वल टू दिस एल स्क्वेयर ओवर टू म्यू आर स्क्वेयर। इसको पोटेंशियल एनर्जी कैसे कह सकते हैं हम, ये भी एक बात है सोचने वाली। तो इसका आंसर लेने के लिए हम इस पोटेंशियल एनर्जी से फोर्स फाइंड कर लेते हैं, उससे हमें पता चल जाएगा कि इसे हम पोटेंशियल एनर्जी क्यों कह रहे हैं। तो आपको मालूम है कि फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी में क्या रिलेशन होता है, देयर इज़ ऑलवेज अ रिलेशन दैट फोर्स इज़ अ नेगेटिव ग्रेडियंट ऑफ द पोटेंशियल एनर्जी। सो वी कैन फाइंड द फोर्स बाय टेकिंग द नेगेटिव ग्रेडियंट ऑफ दिस पोटेंशियल एनर्जी विच इज़ फाउंड हेयर। So you can see that this force is equal to minus gradient of the potential energy and which is equal to L square over mu r cube. Agar hum L square ki value put karein it will be mu r theta dot square. To mu r theta dot square to force hoti hai. Jaise aap mr isko aap mass samajh lein, isko aap r samajh lein, ye velocity ka square hai. To ye to ek force aa gayi jise aap mr थीटा डॉट स्क्वेयर ओमेगा स्क्वेयर लिख रहे हैं, यानी कि तो एम आर ओमेगा स्क्वेयर जो होती है ना वो एम वी स्क्वेयर ओवर आर भी लिख सकते हैं आप उसको, ये आप करके देख लें, ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है फिजिक्स में कि सेंट्रीपिटल फोर्स या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो एम वी स्क्वेयर ओवर आर होती है। अगर वी को आर ओमेगा पुट कर लें तो आपके पास एम आर ओमेगा स्क्वेयर आ जाएगा, ये एम आर ओमेगा स्क्वेयर ही है। तो अगर ये एम आर ओमेगा स्क्वेयर है तो फिर ये सेंट्रीपिटल फोर्स हुई या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हुई, तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है क्योंकि ये प्लस साइन के साथ है। याद रखें कि जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो माइनस साइन के साथ लिखी जाती हैं, उनकी पोटेंशियल एनर्जी भी नेगेटिव साइन के साथ लिखी जाती है, और जो रिपल्सिव फोर्सेस हैं वो पॉजिटिव साइन के साथ लिखी जाती हैं और उनकी एनर्जी भी पॉजिटिव साइन के साथ लिखी जाती है। इसकी रीज़न अभी मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में भी बताऊँगा, लेकिन ये कॉमन सेंस की बात है। और दूसरी बात यह है कि ये जो पोटेंशियल एनर्जी है ये इसको भी हम सेंट्रीफ्यूगल पोटेंशियल एनर्जी कहेंगे। यहाँ सेंट्रीफ्यूगल पोटेंशियल एनर्जी वो पोटेंशियल एनर्जी है जो किसी पार्टिकल को सेंटर से अवे ले जाने की कोशिश करती है, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी वही फोर्स है जो सेंट्रल फोर्स के इस प्रॉब्लम में जो हमारा पार्टिकल है विच इज़ मूविंग अंडर द सेंट्रल फोर्स इट टेंड्स टू मूव इन अवे फ्रॉम द सेंटर ड्यू टू दिस फोर्स एंड दिस एनर्जी। So this quantity is traditionally called the centrifugal force. The term L square over 2 mu r square can be interpreted as the centrifugal potential energy of the particle, and as such can be included with the potential energy term in an effective potential energy defined by
this expression. So this effective potential energy is equal to the potential energy of the particles plus some centrifugal potential energy. अब इन दोनों का इफेक्टिव क्यों कहते हैं उसको समझने के लिए ना हम कोई एग्जांपल लें जिसकी पोटेंशियल एनर्जी फेमस हो. तो चूंकि प्लैनेटरी मोशन डिस्कस हो रही है, प्लैनेटरी मोशन में जो प्लैनेटरी मोशन है वो यूजुअली इन्वर्स स्क्वायर लॉस को फॉलो करती है. तो ये जो पोटेंशियल एनर्जी है ये मैं इन्वर्स स्क्वायर लॉ से निकाल सकता हूँ फॉर अ प्लैनेट. सो फॉर द केस ऑफ इन्वर्स स्क्वायर लॉ सेंट्रल फोर्स मोशन द फोर्स इज गिवन बाय माइनस के ओवर आर स्क्वेयर विच इज़ द इन्वर्स स्क्वेयर लॉ. कोई भी इन्वर्स स्क्वेयर लॉ इस तरह लिखा जाता है, जैसे लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है तो वो माइनस जी एम वन एम टू ओवर आर स्क्वेयर होता है. तो आप उसमें जी एम वन एम टू को के ले लें क्योंकि वो कॉन्स्टेंट है, तो फिर ये एक इन्वर्स स्क्वेयर लॉ है. अब इससे हम एनर्जी कैसे निकालेंगे, पोटेंशियल एनर्जी. ऑब्वियसली फोर्स कैन बी रिटन एज माइनस ग्रेडियंट ऑफ नेगेटिव ग्रेडियंट ऑफ द पोटेंशियल एनर्जी. तो वहाँ ग्रेडियंट की टर्म को दूसरी तरफ ले जाएं तो इंटीग्रेशन बन जाएगी. तो दिस पोटेंशियल एनर्जी इज़ माइनस एफ आर डी आर. तो ये एफ आर की वैल्यू अगर हम के ओवर आर स्क्वायर पुट करें नेगेटिव साइन के साथ, इसको सॉल्व करें तो अवर पोटेंशियल एनर्जी विल बी माइनस के ओवर आर. तो अगर ये एक पर्टिकुलर केस में ये पोटेंशियल एनर्जी है हमारे पास, तो हमारा इफेक्टिव पोटेंशियल क्या बन जाएगा, इट इज़ माइनस के ओवर आर प्लस एल स्क्वायर ओवर टू म्यू आर स्क्वायर. अब आपको बहुत अच्छी तरह से पता है कि सेंट्रल फोर्स में प्रॉब्लम में अगर हम प्लैनेटरी मोशन को डिस्कस करें तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो हमने इन्वर्स स्क्वायर में ली है, वो इन्वर्स स्क्वायर फोर्स जो है ना वो हमारे पास नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी दे रही है विच शोज सम अट्रैक्टिव फील्ड. तो ये वो टर्म है, पहली टर्म जो प्लैनेट को या किसी पार्टिकल को जो है वो अट्रैक्टिव फील्ड देती है और उसको मूव कर वो उसको एक सेंट्रल फोर्स के अंडर मूव करने के लिए उसको पाबंद करती है. लेकिन जो दूसरी टर्म है वो प्लस साइन के साथ आ रही है, विच शो सम रिपल्सिव फोर्स एंड इट इज़ रिगार्डेड एज अ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. सो इट ट्राई टू कीप द बॉडी अवे फ्रॉम द सेंटर. तो पहली टर्म जो है वो बॉडी को सेंटर की तरफ मूव कराने की कोशिश कर रही है और दूसरी टर्म जो है वो सेंटर से अवे मूव करवाने की कोशिश कर रही है. इन दोनों टर्म्स का जो बैलेंस है वो हमें ये बताएगा कि वो पार्टिकल जो है वो सेंटर के अबाउट रिवॉल्व करेगा और किस तरह के ऑर्बिट में करेगा, या वो रिवॉल्व नहीं करेगा सेंटर के अबाउट, वो एक क्लोज ऑर्बिट नहीं बना पाएगा. ये हमें इन दोनों टर्म्स का जो नेट इफ़ेक्ट है वो हमें ये बताएगा. इसी वजह से इसके नेट रिज़ल्ट को हम इफ़ेक्टिव पोटेंशियल कहते हैं. तो अब हम देखते हैं कि ये इफ़ेक्टिव पोटेंशियल किस तरह से हेल्प आउट करता है हमारी टू अंडरस्टैंड द डिफरेंट टाइप. तो पहले हम ज़रा ये पोटेंशियल को देख लें कि पोटेंशियल की ये दो टर्म्स ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट की जाती हैं. तो आप देखें जो सेंट्रीफ्यूगल टर्म थी पॉजिटिव टर्म, वो उसकी कर्व ये है, और जो सेंट्रीपिटल टर्म थी या आप अट्रैक्टिव टर्म कह लें तो ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि सेंट्रीपिटल का जो वर्ड है वो प्योरली जो है वो सर्कुलर मोशन के साथ एसोसिएटेड है. तो सेकंड टर्म जो अट्रैक्टिव टर्म है आपकी पोटेंशियल में वो नेगेटिव टर्म, उसका जो प्लॉट है वो ये है. तो इन दोनों का जो नेट इफेक्ट बनेगा उसका प्लॉट हमने यहाँ इस तरह से शो किया. दिस इज़ द ग्राफ ऑफ द इफेक्टिव पोटेंशियल. इफेक्टिव पोटेंशियल का ग्राफ है आपका सॉलिड लाइन से जो शो किया जा रहा है. तो ये हमने एक आर और एनर्जी की डायग्राम बनाई है फॉर द इफेक्टिव पोटेंशियल, और इफेक्टिव पोटेंशियल बनाया है विद द सेंट्रीफ्यूगल पोटेंशियल एंड द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द पार्टिकल इन द अट्रैक्टिव फील्ड. तो ये डायग्राम अभी हम यूज़ करने लगे हैं टू अंडरस्टैंड दैट द पार्टिकल विल मूव इन विच टाइप ऑफ ऑर्बिट. तो ये क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्बिट के लिए डायग्राम है. मैं पहले इस डायग्राम को समझा दूंगा, उसके बाद फिर आपको इसके डिफरेंट केसेस बताऊंगा कि किन केसेस में ऑर्बिट्स की क्या शेप होगी. तो ये एक एनर्जी का एक्सिस है आपके सामने, और ये हमारी सॉलिड जो कर्व है इट रिप्रेजेंट्स द इफेक्टिव पोटेंशियल. तो इसमें हमने डिफरेंट रीजन्स लिए हैं जो पॉसिबल हो सकते थे. सबसे पहले जो बात जहाँ से मैं शुरू करूँगा वो ये पॉइंट है, अगर हम एनर्जी पॉजिटिव लें ई वन, यहाँ मैंने इसको शो किया है, तो ये ई वन जो एनर्जी है ये इस सॉलिड कर्व को इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, यानी
ये पॉइंट जो है ये इफेक्टिव पोटेंशियल का पॉइंट है, तो फिर अगर एनर्जी E1 होगी पार्टिकल की, तो उसकी पोटेंशियल जो एनर्जी होगी वो इतनी होगी जितनी इस पॉइंट की है, तो उस वक्त वो जो है ना वो कितना दूर होगा फ्रॉम द ओरिजिन, वो पार्टिकल सेंटर से कितना दूर होगा, R1 फासले पे होगा, ये दिस इज़ द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर। तो जब R1 डिस्टेंस पे होगा तो उससे क्लोज डिस्टेंस वो नहीं ले सकता, क्योंकि अगर इससे करीब लाएंगे हम, यानी इस साइड पे लेके जाते हैं लेफ़्ट साइड पे, तो लेफ़्ट साइड पे आपको कहीं भी कोई ऐसा पॉइंट नहीं मिल रहा जो पॉइंट इस इफ़ेक्टिव पोटेंशियल को इंटरसेक्ट कर सके। तो अगर इफ़ेक्टिव पोटेंशियल इंटरसेक्ट नहीं होगा तो इसका मतलब ये होगा कि उस पार्टिकल की कोई अवेलेबल पोटेंशियल एनर्जी नहीं है फॉर द डिस्टेंस विच इज़ बिलो R1। तो बिलो R1 जो है ना वो पार्टिकल एग्जिस्ट नहीं कर सकता, और अबव R1 वो कहाँ तक जा सकता है, मूव कर सकता है। तो हमारे पास यहाँ इस पूरे रीजन में आप देख लें, अब व्हेन R अप्रोचेस टू इन्फिनिटी तक कोई ऐसी इफेक्टिव पोटेंशियल की कर्व का पार्ट नहीं है जो इस डॉटेड लाइन के साथ इंटरसेक्ट कर सके। इसका मतलब ये हुआ कि उस पार्टिकल की जो एनर्जी है वो बाउंड नहीं है, उसकी कोई अपर बाउंड लिमिट नहीं है, लेकिन उसकी लोअर बाउंड लिमिट है जो R1 है, यानी R1 से क्लोज़ वो नहीं आ सकता, लेकिन R1 से दूर वो किसी भी जगह जा सकता है। तो इस बात को शो करने के लिए जो भी अभी बात आपको बताई जा रही है R1 के लिए, इस चीज़ को शो करने के लिए हम एक ऑर्बिट बनाएंगे जिसमें पार्टिकल जो है वो बहुत दूर से कहीं से इन्फिनिट पॉइंट से आता है, लेकिन R1 डिस्टेंस पर वो रिपेल बैक होगा और वो किसी इन्फिनिट पॉइंट की तरफ चला जाएगा, और उसका जो पाथ होगा या ऑर्बिट होगा वो हाइपरबोलिक होगा। इसी तरह से आप देखें कि ये जो E2 लाइन बनाई है मैंने E2 एनर्जी के साथ, ये नेगेटिव एनर्जी की है। नेगेटिव एनर्जी ये भी शो कर रही है कि यहाँ जो इस केस में जो भी मोशन होगी वो अट्रैक्टिव फील्ड में होगी और बाउंड ऑर्बिट बन सकते हैं आपके पास। तो ये जो कट करती है ना, ये लाइन दो पॉइंट्स पे कर रही है, एक R2 पर और एक R4 पर। इसका मतलब है हमारे पास बाउंड मोशन है, यानी कि आपका जो पार्टिकल है वो सेंटर से R2, आपने डिस्टेंस यहाँ से ही मेजर करना है, सेंटर से, ये सेंटर है आपका यानी ओरिजिन, सेंटर से R2 और सेंटर से R4 डिस्टेंस के ऊपर जो है ना वो आपने बाउंड कर दिया मोशन को। तो ये बाउंड मोशन की एग्जांपल है, और इसमें आप देखेंगे एलिप्टिकल ऑर्बिट्स जो है ना वो पॉसिबल होंगे, दो बाउंड्स के दरमियान एलिप्टिकल ऑर्बिट्स बनेंगे आपके पास। लेकिन यहाँ एक ऐसा केस भी है, आप देख रहे हैं R3 का केस, कि एक लाइन आपने ड्रॉ की है हॉरिजॉन्टल, ये दो पॉइंट पे टच कर गई थी इफेक्टिव पोटेंशियल को, जो कि नेगेटिव भी था, लेकिन एक लाइन और मैंने ड्रॉ की E3, आप देखें ये E3 लाइन देखिए, ये भी नेगेटिव एनर्जी की लाइन है, लेकिन ये एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है इस कर्व को, दो पे नहीं कर रही। एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करने का मतलब ये है कि आपका जो सेंटर है उससे जो आपका डिस्टेंस बनेगा वो एक कांस्टेंट डिस्टेंस है, वही अपर बाउंड है और वही लोअर बाउंड है। तो इसका मतलब ये होगा कि आपका पार्टिकल जो है वो एक सर्कल में मूव कर रहा होगा। तो सर्कल के केस के लिए ये R3 डिस्टेंस है, एलिप्स के केस में दो बाउंड्स आ गए R2 एंड R4। तो अब इसको थोड़ा सा समझते हैं केस बाय केस। तो पहला केस जो मैंने पहले बताया आपको, जिसमें मैंने कहा कि यू हैव टू कंसिडर द मोशन ऑफ अ पार्टिकल हैविंग एनर्जी E1, जो पॉजिटिव एनर्जी का केस लिया था हमने, तो क्लियरली दिस पार्टिकल कैन नेवर कम क्लोजर देन R1। मैंने कहा था कि R1 से क्लोज वो पार्टिकल नहीं आ सकता, अदरवाइज अगर वो R1 से क्लोज आएगा तो पोटेंशियल एनर्जी एक्सीड कर जाएगी E1 से, एंड काइनेटिक एनर्जी वुड हैव टू बी नेगेटिव। तो अगर टोटल एनर्जी से पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाए तो फिर काइनेटिक एनर्जी को तो नेगेटिव होना पड़ेगा, ताकि टोटल एनर्जी जो है वो उतनी ही आ जाए जितनी पोटेंशियल और काइनेटिक का सम होता है। तो काइनेटिक एनर्जी कैन नेवर बी नेगेटिव, अदरवाइज वेलोसिटी विल बी इमेजिनरी। तो ये तो पॉसिबल नहीं हो सकता, इसका मतलब है वो R1 से क्लोज तो नहीं आ सकता, लोअर बाउंड तो उसका मिल गया हमें। ऑन द अदर हैंड देर इज़ नो अपर लिमिट टू द पॉसिबल वैल्यू ऑफ R, तो फिर क्या होगा कि कोई अपर बाउंड नहीं है, सो द ऑर्बिट इज़ नॉट बाउंडेड, ऑर्बिट बाउंड नहीं था उस केस में जो मैंने आपको बताया। अ पार्टिकल विल कम इन फ्रॉम इन्फिनिटी, स्ट्राइक द रिपल्सिव सेंट्रीफ्यूगल बैरियर, बी रिपेल्ड,
एंड ट्रेवल बैक आउट टू द इन्फिनिटी। तो इस चीज़ को मैंने यहाँ शो किया, आप देख सकते हैं ये हमारा आर वन डिस्टेंस है, आर वन डिस्टेंस है, और ये पार्टिकल जो है ना ये आ रहा है किसी इन्फिनिटी से, वो इस आर वन डिस्टेंस से डिस्टेंस पर जब पहुँचा तो यहाँ से वो रिपेल बैक हुआ बाय द सेंट्रीफ्यूगल पोटेंशियल बैरियर, और यहाँ से वो प्लस इन्फिनिटी की तरफ चला गया। तो एक इन्फिनिटी से आता है पार्टिकल और दूसरी इन्फिनिटी की तरफ चला जाता है, बट इट इज़ सेंट बैक एट ए डिस्टेंस आर वन फ्रॉम द ओरिजिन। तो इस केस में आपने देख लिया ओपन ऑर्बिट है आपका, हाइपरबोलिक ऑर्बिट है आपका, ऑर्बिट बनेगा ही नहीं, यानी कि वो पार्टिकल जो है वो आएगा और आके रिपेल बैक हो जाएगा। इन द सेकेंड केस हमने देखा था कि इफ़ द टोटल एनर्जी इज़ नेगेटिव एंड लाइज बिटवीन ज़ीरो एंड द मिनिमम वैल्यू ऑफ वी आर एज डज ई टू, देन द मोशन इज़ बाउंडेड विद आर टू एंड आर फोर। जो हमने आर टू और आर फोर की बात की थी कि एक एनर्जी ई टू इंटरसेक्ट कर रही थी डायग्राम में पोटेंशियल की कर्व को, और वो दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती थी, एक आर टू और एक आर फोर। इसका मतलब हमारे पास दो बाउंड आ गए, द वैल्यूज़ आर टू एंड आर फोर आर द टर्निंग पॉइंट्स और द एपसाइडल डिस्टेंसेज ऑफ द ऑर्बिट, द पॉसिबल पाथ इज़ एन एलिप्स इफ एनर्जी इक्वल्स द मिनिमम वैल्यू। और फिर एक केस हमने और पढ़ा कि अगर वो मिनिमम वैल्यू पे हो तो वैल्यू ऑफ द इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी, देन द रेडियस ऑफ द पार्टिकल्स पाथ इज़ लिमिटेड टू द सिंगल वैल्यू ऑफ आर थ्री। आर थ्री के ऊपर रेडियस आ जाएगा और उसकी जो आर डॉट होगा, यानी कि उसमें कोई वेरिएशन नहीं होगी, वो ज़ीरो होगा आर डॉट, यानी इसका मतलब ये है कि उस आर में कोई वेरिएशन नहीं होगी, तो वो सर्कल होगा फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ द टाइम, हैंस द मोशन इज़ सर्कुलर। तो जो क्लोज ऑर्बिट पॉसिबल हैं वो या सर्कुलर होंगे या एलिप्टिकल होंगे, सर्कल भी एक एलिप्स का केस ही होता है। अच्छा, केस थ्री हमारा जो है वो मैंने डायग्राम में तो शो नहीं किया मैंने, लेकिन वो जनरली डिस्कस हो सकता है। वो केस ये है कि अगर टोटल एनर्जी इफेक्टिव पोटेंशियल से कम हो, यानी नेगेटिव जो आपका जो कर्व है, जो कर्व मैंने आपको दिखाई है उसका जो लोअर पॉइंट था कर्व का, सबसे लोअर पॉइंट, उससे भी कम अगर एनर्जी हो, तो उस सूरत में फिर वो टोटल एनर्जी अगर उससे भी कम होगी तो फिर जो बाकी की नेगेटिव आई वो कहाँ से आई, यानी कि जो मिनिमम नेगेटिव थी वो तो आ गई आपके पास इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी की, कर्व का सबसे नीचे वाला पॉइंट। लेकिन उससे भी नीचे चूँकि आप जा रहे हैं टोटल एनर्जी में, तो दूसरी जो एनर्जी की नेगेटिव वैल्यू है वो कहाँ से आएगी, वो काइनेटिक एनर्जी से आएगी ऑब्वियसली, विच रिक्वायर्स द नेगेटिव काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी कैन नेवर बी नेगेटिव क्लासिकली, देयरफॉर सच ऑर्बिट्स आर नॉट पॉसिबल फॉर विच द टोटल एनर्जी इज़ लेस देन द मिनिमम इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी। तो फाइनली ये सारी जो डिस्कशन थी ऑर्बिट्स की टाइप्स के हवाले से, इसको मैंने एक डायग्राम में सम अप कर दिया है। तो आप देखिए कि ये आपका जो है ना, ये जो सेंटर वाली लाइन है, दिस इज़ योर ओरिजिन। तो इसको आप देखें कि एक इफेक्टिव पोटेंशियल की कर्व मैंने इस तरफ बना दी और एक इफेक्टिव पोटेंशियल की कर्व मैंने इस तरफ बना दी। तो इसमें सबसे पहले ये हाइपरबोलिक वाला देख लें कि इस साइड पर ये देखें, ये वी ओ ऑफ आर का वो पॉइंट है जो पॉजिटिव था। इस पॉजिटिव पॉइंट पे अगर हम देखें तो रिपल्शन हुई थी, तो ये पॉइंट है जिस पर रिपेल होगा पार्टिकल, यहाँ से आएगा और इस पॉइंट से रिपेल बैक होकर वापस चला गया। तो ये था हमारा केस फॉर ई वन इज़ ग्रेटर देन ज़ीरो। दूसरा केस जो ई टू एनर्जी का था उसको भी देखिए, उसमें ये है कि हमारे पास एक ये बाउंड है, एक ये बाउंड है आर टू और एक ये बाउंड है आर फोर। तो ये आर टू और आर फोर में बाउंड हो गया हमारे पास और ये एलिप्स है हमारी। और जो तीसरा केस था वो ये था कि आप देखें सेंटर से इधर भी आर थ्री है और इस तरफ भी आर थ्री है, तो आर थ्री जो बाउंड है वो सेम रेडियस का है, तो फिर हमारे पास एक सर्कल आएगा इस तरह का। ठीक है, ये मिनिमम के लिए है, मिनिमम इफेक्टिव पोटेंशियल अगर आपका जो है वो एनर्जी के बराबर हो तो फिर ये केस बनता है आपका। तो ये तीन केसेस हमने पढ़े जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्बिट्स जो पॉसिबल थे। तो जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो आपकी जो क्लोज ऑर्बिट्स हैं और जो ओपन ऑर्बिट्स हैं उनकी इक्वेशंस क्या होंगी। तो आप देखेंगे कि यही सारा मैथमेटिक्स जो आज हमने किया है यही हमें लीड करेगा
टू एग्जैक्ट इक्वेशन ऑफ एलिप्स, इक्वेशन ऑफ सर्कल्स, इक्वेशन ऑफ ओपन ऑर्बिट्स, तो ये हमने मैथमेटिकली इनको नेक्स्ट लेक्चर में प्रूव करना है। क्वालिटेटिवली आज हमने इनको डिस्कस कर लिया।